कोल्ड ड्रिंक को इस तरबूज में डाल देती हूँ। ये चिंकी की बच्ची कर क्या रही है आज? चलो कोल्ड ड्रिंक तो इसमें डाल दी, अब इसके अंदर एक छेद कर देती हूँ। अरे ये चिंकी की बच्ची करने के वाली है दोस्तों। चलो तरबूज के अंदर तो दोस्तों छेद हो गई, इस टोटी को इसके अंदर लगा देती हूँ। ये टोटी भी लग गई। चलो अब इसके अंदर से जूस निकालती हूँ। अरे चिंकी रुको रुको, ये तरबूज तो मैं लेके जाऊंगी, इसके अंदर से खूब जूस पीऊंगी। प्लीज दोस्तों वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। अरे मिंकी तो उल्लू बन गई। चलो इस कोल्ड ड्रिंक को धीरे से पी लेती हूँ।